क्या आपके लिए अपनी उंगली को चबाना मुमकिन है? कहा जाता है कि उंगली को चबाना गाजर चबाने के बराबर है। ये तो बहुत ही आसान था। तो हम इस ह्यूमन हैंड के रेप्लिका को चबाने की कोशिश करेंगे। चलो इसे टेस्ट करते हैं। एक मिनट, ये वाली उंगली नहीं, ये सब्सक्राइब करने के काम आएगी। तो मैं पिंकी फिंगर ट्राई करूंगा। जल्दी सब्सक्राइब करो। Ready, set, go! तो आप अपनी उंगली को जरूर चबा सकते हैं। सब्सक्राइब करो वरना तुम्हारी उंगली चबाऊंगा।